हाँ, हेलो फ्रेंड, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि देखते हैं कि प्रत्येक रविवार को गौरव टाइपिंग सेंटर में टेस्ट का आयोजन किया जाता है। टेस्ट सिविल कोड के लिए रखा गया था, जिसमें से बहुत सारे स्टूडेंट टेस्ट लगाने आए थे। इसमें से देख सकते हैं कि कैमरे पर जो भी स्टूडेंट दिख रहे हैं, वो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किए हैं। उनका टाइपिंग स्पीड लगभग अंग्रेजी में 45 और 50 है और हिंदी में 30 के अप्रॉक्स, इससे ऊपर भी इनका टाइपिंग स्पीड आया है। तो देख सकते हैं, ये लोग सिविल कोड का तैयारी करते थे और गौरव सर के दिशा निर्देश में ये लोग आज टाइपिंग प्रैक्टिस की है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो इन्हीं स्टूडेंट से आज हम जानेंगे कि कितने मंथ में इन्होंने प्रैक्टिस किया कि फाइनली इनका इतना बेहतर स्पीड और एक्यूरेसी हो गया। कैसे टाइपिंग करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट टाइपिंग के कारण सिलेक्शन नहीं ले पाते हैं, तो ये लोग कैसे अपने आप को डेडिकेशन के साथ टाइपिंग करते हैं कि फाइनली इनका इतना बेहतर स्कोर आ रहा है और काफ़ी अच्छा इनका स्पीड और एक्यूरेसी आ रहा है। तो देख सकते हैं मेरे साथ बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ गए हैं। इन्हीं से हम जानेंगे कि ये लोग कितने मंथ से गौरव टाइपिंग में जुड़े हुए हैं, गौरव टाइपिंग में जुड़ने से इनको फाइनली कितना फ़ायदा हुआ है, गौरव सर का मार्गदर्शन कितना मिल रहा है और किस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। इसी बीच हम आज इन स्टूडेंट से चर्चा करेंगे। तो इन्हीं बीच देख सकते हैं मेरे साथ जुड़ गए हैं। तो बताइए सर, आप आज टेस्ट लगाए हैं, इसमें आपका कितना स्कोर आया है? देख सकते हैं, बोल सकते हैं कितना स्कोर आया है अप्रोक्स आज? 50 के अप्रोक्स स्पीड आया और हम 6 महीने से तकरीबन तैयारी कर रहे हैं और सर के पास हम 3-4 दिन से ज्वाइन किया है। तो मेरा अच्छा परफॉर्मेंस रहा। तो यहाँ पे 6 मंथ से आप सर का मार्गदर्शन में कैसा आपको लग रहा है यहाँ पे टाइपिंग ज्वाइन करने से? ठीक ही लग रहा है। और देख सकते हैं इन्होंने आज ज्वाइन किया और काफ़ी अच्छा मार्क्स मिला है। और भी स्टूडेंट उनसे हम जानेंगे। तो बताइए, गौरव टाइपिंग सेंटर में आप कितने मंथ से जुड़े हैं और आपका नाम क्या हुआ? मेरा नाम राजू है। पहले भी टाइपिंग कर रहा था, लेकिन यहाँ पे मैं पिछले 1 सप्ताह से आ रहा हूँ और यहाँ डेली टाइपिंग करता हूँ। सर टेस्ट लगवाते हैं और आज मेरा टेस्ट हुआ, जिसमें कि इंग्लिश में मैं 41 और 98.5 का एक्यूरेसी था इंग्लिश का, और हिंदी में 31 था, और वो ही करीब उतना ही उसका एक्यूरेसी आ रहा तो था। गौरव और टाइपिंग सेंटर आप कितने मंथ महीने से जुड़े हुए हैं? यहाँ से तो मैं पिछले एक वक्त वीक से करीब 7 दिन हो गया होगा। स्पेशली आप अभी सिविल कोड की तैयारी हाँ कर रहे हैं? हाँ, सिर्फ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देख सकते हैं इन्होंने 98 पॉइंट के अप्रॉक्स इनका एक्यूरेसी रहा है। अगर 98 एक्यूरेसी है तो इनका काफ़ी अच्छा भी कहा जा सकता है। इसी भी देख सकते हैं और भी स्टूडेंट है, गर्ल्स भी है, इन्होंने भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया और काफ़ी अच्छा स्कोर लाया। तो इससे भी जानना चाहेंगे कि बताइए, आप गौरव टाइपिंग सेंटर में कितने मंथ से जुड़े हुए हैं? अभी मैं सर के यहाँ 4 मंथ से आ रही हूँ रेगुलर। ऐसे पहले आती थी, जब एग्जाम होता है तो मैं सर के यहाँ ज्वाइन करती हूँ। अभी मेरा सिविल कोड का है तो मैं ज्वाइन की हूँ। मेरा हिंदी में अगर हार्ड रहता है तो 38-39 रहता है, अगर इजी रहता है तो 40 के अप्रॉक्स रहता है। और और इंग्लिश इंग्लिश में मैं ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की थी, क्योंकि मैं शॉर्ट हैंड मतलब हिंदी में की हूँ, तो मेरा हिंदी ज़्यादा अच्छा है। और इंग्लिश में ऐसे अभी मेरा 40 से अभव है, 42-43 के अप्रॉक्स आ जाता है। यानी कितना महीना लगेगा स्टूडेंट अगर तैयारी करें तो उसका 40 का स्कोर आ जाएगा? अगर स्टूडेंट अगर सीरियसली डेडिकेशन के साथ करे तो मतलब मिनिमम 6 मंथ। 6 मंथ में पूरा हिंदी और इंग्लिश दोनों literacy आ जाएगा 40%? हाँ, अगर डेडिकेशन के साथ करेंगे तो 6 मंथ में आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ के सर के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं कि सर के यहाँ ज्वाइन करने का कितना फायदा हो रहा है? सर बहुत अच्छा गाइड करते हैं, और मतलब अगर किसी को पता नहीं होता है कुछ भी तो मतलब पूरा मतलब बच्चे पे फोकस करते हैं, पूरा ध्यान देते हैं। ऐसा नहीं कि छोड़ देते हैं, कुछ भी यानी आप प्रॉब्लम हो तो सर बताते हैं अच्छे इसके से। अलावा सर टाइपिंग में कैसे प्राइस का टिप्स वगैरह भी देते हैं कुछ? हाँ, टिप्स भी देते हैं। जैसे शुरू में होता है जो सर मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं, अगर सर का पूरा मटेरियल किया जाए तो उससे भी अच्छा मतलब स्पीड गेन किया जा सकता है। जो नया स्टूडेंट है उसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? जो नया स्टूडेंट है जो टाइपिंग से घबरा जाए तो उसको लगता है कि कितने मंथ के अंदर इसमें बन पाएगा नहीं बन पाएगा? जैसे होता है ना शुरू में, जैसे कीबोर्ड मतलब हार्ड लगता है बच्चे लोगों को, हाथ भी पेन करता है, तो उससे लगता है कि मेरे से नहीं हो पाएगा, बट डिमोरलाइज नहीं होना है। डिमोरलाइज होइएगा तो नहीं सीख पाइएगा। पेशेंस रखिए, हर चीज़ सीख जाइएगा। तो इसके अलावा बहुत सारे आप सिविल कोड की तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा बिहार एसएससी जो टाइपिंग में है, हाँ, तो यहाँ पे आपको मंगल कोड पे कराया जाता है, कोड पे कराया जाता है? ऐसे अभी मैं मतलब सिविल कोड के अकॉर्डिंग कर रही हूँ, तो उसमें रिवेंटल गेल हिंदी में और इंग्लिश तो सेम ही रहता है सारे में। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपना इम्पोर्टेंट टाइम दिया। इसके अलावा देख सकते हैं और भी स्टूडेंट है ये जुड़े हुए हैं गौरव टाइपिंग सेंटर में। आज भी इन्होंने काफ़ी अच्छा स्कोर लाए हैं, स्पीड के साथ एक्यूरेसी भी इसका बहुत बढ़िया है। तो बताइए सर, सबसे पहले आपका नाम क्या हुआ? मेरा नाम कुंदन कुमार हुआ। मैं पिछले 3 से 4 महीने से गौरव टाइपिंग सेंटर से जुड़ा हुआ हूँ और मेरा इंग्लिश का स्पीड अप्रोक्स 50 के आसपास है और हिंदी भी 40+ है। तो आप कितने मंथ में इतना बेहतरीन तैयारी की कि आपका स्पीड और एक्यूरेसी इतना मैं अच्छा हो गया? मैं रेगुलर
3 से 4 महीना रेगुलर कंटिन्यू कर किया हूँ। उसके बाद इतना स्पीड। तो आप स्पेशली किस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं? स्पेशली तो अभी सिविल कोर्ट और बिहार एसएससी ये सब। यहाँ के सर के बारे में क्या कहना चाहते हैं? यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई दिक्कत वगैरह तो नहीं होता है? नहीं, स्टार्टिंग में जब मैं यहाँ से मैं जुड़ा तो उस टाइम बहुत दिक्कत हो रहा था, लेकिन फिर गौरव सर जो है पूरा बेसिक से लेके चले, तो फिर बाद में जाके मेरे को बहुत अच्छा फील हुआ। नए स्टूडेंट के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं जो ज्वाइन जॉब लेना चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब और टाइपिंग के कारण उसका सिलेक्शन नहीं हो पाता है? नया स्टूडेंट के बारे में तो मैं यही कह सकता हूँ कि पटना का बेस्ट इंस्टीट्यूट टाइपिंग के बाद लिए हम बोल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बेसिक से लेके बढ़िया से बढ़िया तरीके से सर बताते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना स्टूडेंट टाइम किया। और भी स्टूडेंट है उनसे भी जानना चाहेंगे, तो बताइए सर आपका कितना स्कोर आ गया है टेस्ट में? आज वही मतलब 45 के आसपास 45 इंग्लिश इंग्लिश में, और हिंदी और हिंदी में 35, आपका स्कोर कितना है? वही 35 के आसपास। 35। तो आप कितने मंथ में मेहनत किए कि आपका 45 स्कोर आया है? सर से तो हम बहुत पहले से जुड़े हुए थे, लेकिन जैसे जब एग्जाम आता था तो सर के पास ज्वाइन कर लेते, जब एग्जाम नहीं होता था तो फिर रूम पे करते थे। तो अभी सिविल कोर्ट का एग्जाम है, सर के पास ज्वाइन कर लेंगे। तो आप यहाँ पर ज्वाइन करने से आपको कितना फायदा हुआ? बहुत फ़ायदा है यहाँ पे, मतलब अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है, सर का गाइडेंस बहुत अच्छा होता है, मोटिवेट करते हैं सर। तो कोई भी अगर नया स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं तो गौरव टाइपिंग सेंटर के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? उसको ज्वाइन बिल्कुल कर लेना चाहिए, बिना सोचे समझे सर के पास ज्वाइन करें, अच्छा वो अच्छा प्रोग्रेस करेगा। यानी गाइडेंस प्रॉपर कर देते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बारी बारी सजेशन पर क्या देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। चलिए इसके अलावा आप किसी एग्जाम की और तैयारी करते हैं? और वही बिहार एसएससी हो गया, फिर अभी सिविल कोर्ट चल रहा है, जो आ गया एग्जाम जनरल का उसका। चलिए तो बहुत बहुत धन्यवाद आपके लिए कि आज के टेस्ट में इन्होंने काफी 45 इसमें पाया है। इसके अलावा और भी स्टूडेंट है, तो बताइए आपका नाम क्या हुआ? मेरा नाम प्रभास कुमार है। प्रभास कुमार, आज के टेस्ट में आपका क्या स्कोर है, कितना स्कोर है? इंग्लिश में अप्रॉक्स 45 और हिंदी में अप्रॉक्स 35 के स्पीड है। इसके अलावा आप कितने मंथ यहाँ से जुड़े हुए हैं? 4 से 5 मंथ से यहाँ कंटिन्यू जो है रेगुलर सिविल कोर्ट के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। तो आप सिविल कोर्ट का स्पेशल तैयारी कर रहे हैं? अभी फिलहाल सिविल कोर्ट की तैयारी कर यहाँ के कोचिंग के बारे में क्या कहना चाहते हैं? रहे हैं। ठीक है, सर बहुत कोऑपरेटिव है, कोऑपरेशन के साथ जिन बच्चों को भी प्रॉब्लम होता है सर बताते हैं, ऐसे ही कोई परेशानी नहीं है। जो भी नए बच्चे जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से गाइडेंस है, प्रॉपर गाइडेंस के साथ बच्चे कंटिन्यू कर सकते हैं, टाइपिंग को सीख सकते हैं। टाइपिंग के लिए अगर कोई प्रॉब्लम है तो बिल्कुल टाइप परेशानी की कोई बात नहीं। 45 जाने में आपको कितना मंथ लग 4 सकता to है? 5 अगर बहुत सिर्फ टाइपिंग करें तो फिर तो 2-3 महीना काफ़ी है, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ टाइपिंग भी करें 4 to 5 मंथ अप्रॉक्स 4 से 5 मंथ में आपको 45 आ जाएगा। आराम से। इसके अलावा आप स्टूडेंट को क्या मैसेज देना चाहते हैं, जो नया स्टूडेंट आना चाहते नया हैं? स्टूडेंट अगर टाइपिंग के लिए जुड़ना चाहते हैं, टाइपिंग नहीं हो पा रहा है तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं, सर के साथ रह सकते हैं, सर से पूछ सकते हैं जो प्रॉब्लम है, टिप्स ले सकते हैं, जो मटेरियल है वो भी मटेरियल रिपीट कर सकते हैं, बिल्कुल टाइपिंग स्पीड बढ़ेगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना टाइम दिया। इसके अलावा देख सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए थे और भी स्टूडेंट है, देख सकते हैं ये भी है। तो बताइए सर आपका नाम क्या हुआ और आज के टेस्ट में आपका क्या स्कोर रहा? सर मेरा नाम रोशन कुमार है। आज का टाइपिंग टेस्ट में सर मेरा इंग्लिश में 45 के अप्रोक्स आया है और हिंदी में वही 30 के अप्रोक्स आया है, जिसमें 5 गलती हुई हैं। एक्यूरेसी में कितना रहा? वही 98-97 का एक्यूरेसी लगभग है मेरे से। तो आप कितने मंथ से महीना से जुड़े हुए हैं गौरव टाइपिंग सेंटर? सर मैं यहाँ 15 दिनों से आ रहा हूँ सर। आज 15 दिन। जी सर, पहले घर पे करते थे सर, उसी से सीखे हैं, और फिर यहाँ 15 दिन से हम कर रहे हैं, तो यहाँ बहुत प्रोग्रेस हुआ है मेरा। यहाँ का माहौल कैसा रहता है टाइपिंग का, गौरव टाइपिंग? यहाँ बहुत अच्छा माहौल है सर, यहाँ एग्जाम वाला फील महसूस होता है। जो भी टाइपिंग टेस्ट लेते हैं सर, उसमें लगता है कि नहीं एग्जाम में बैठे हुए हैं। उस तरह से अच्छा लगता है। आपको एग्जाम की तरफ पूरा नियम समझ आता है यहाँ के? जी सर बिल्कुल सर, आज संडे को जो टेस्ट हुआ सर, उसमें भी एग्जाम की तरफ फीलिंग महसूस हुआ सर, लगा कि टेस्ट दे ही नहीं रहे हैं, एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं। आपके एग्जाम के माहौल को समझ के आपका 45 जा रहा है, जी आपको सर। काफी स्कोर है, आपका टाइपिंग हॉल में आपको कोई दिक्कत होगा नहीं, पूरा बना दिया। जी सर, फिर भी फ्रस्ट्रेशन अभी है सर, अभी बहुत तैयारी करने की ज़रूरत है। यहाँ आके बहुत अच्छा लगता है सर। तो इसके अलावा जो भी स्टूडेंट है टाइपिंग करना चाहते हैं तो क्या टिप्स देना चाहेंगे तो कौन सा है उनका अच्छा स्किल और क्या है? सर वो बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं सर, बहुत अच्छा यहाँ सर बताते हैं सर, और यहाँ 15 दिन से ज्वाइन किए हुए हैं, हम प्रोग्रेस देख रहे हैं खुद में। इसके अलावा रूम का भी प्रैक्टिस करते थे क्या, रूम बच्ची को वगैरह? जी सर, रूम पे भी हम प्रैक्टिस करते हैं सर, जो सर यहाँ मार्गदर्शन हम लोग को बताते हैं कि इस तरह से करो उस तरह से करो, तो हम लोग रूम पे भी करते हैं और यहाँ भी करते हैं, तो बहुत प्रोग्रेस हुआ है। फिर इसके अलावा आप में बड़े बड़े में क्या तैयारी करते हैं?
जी सर, बिल्कुल सर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े थे, जिससे हम आपको पूरा जाने कि इन्होंने कैसे मेहनत किया, कितने मंथ में इन्हें स्पीड और एक्यूरेसी को बढ़ाए हैं, कैसे ये लोग स्ट्रगल किए, जिसके कारण आज इनका स्पीड इतना अच्छा आ रहा है। तो अगर आप भी गौरव टाइपिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इनका पता है शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी आ जाइएगा, जो ज्ञान बिंदु के नया सेंटर है उसके आसपास आकर आप पूछिएगा किसी से भी, तो गौरव टाइपिंग बता दिया जाएगा। यहाँ पर आपको टारगेट बैच दिया गया, सिविल कोड हो गया या बेल्ट्रॉन का टाइपिंग टाइपिंग का आपको टारगेट बैच दिया गया है। आप ज्वाइन कर सकते हैं, अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं। प्रॉपर यहाँ पर सभी स्टूडेंट के साथ बारी बारी से सर समय देते हैं और उस पर काम भी करते हैं कि कैसे स्पीड बढ़ाना है, कैसे एक्यूरेसी मेंटेन करना है, और एग्जाम का टिप्स भी देते हैं। यहाँ पर सारा कीबोर्ड, सारा फ़ॉन्ट अवेलेबल है, जैसे क्रूटी रेव हो गया, सोनमा हो गया, सोनी हो गया। मल्टीपल कीबोर्ड है, कोई भी कीबोर्ड पे कर सकते हैं। एसर कीबोर्ड यहाँ का विशेषता है कि एग्जाम में उसी पर लिया जाता है, तो एसर कीबोर्ड है। प्लस में आपको मंगल फ़ॉन्ट, रेमिंगटन, गेल पर कराया जाएगा प्रैक्टिस, तो एग्जाम में कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो अगर आप भी गौरव टाइपिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्द ज्वाइन कीजिए, क्योंकि नया बैच है और यहाँ पर नया एक क्लासरूम भी सर लिए हैं, जिसमें आपको प्रॉपर तरीके से बताया जाएगा। नया सिस्टम रहेगा, माउस और मॉनिटर सारा रहेगा। इसके बाद आपको सारा अवेलेबल रहेगा। तो आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो गौरव टाइपिंग को ज्वाइन कीजिए। शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी। स्टूडेंट के साथ मेरी पूरी बातचीत कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में आप प्रतिक्रिया अपनी जरूर दीजिएगा। पूरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू।